बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करने जी सारे बड़ा बड़ा खैरी नाल सोचे थर वो खुश रहो आबाद रहो, अपना खैर रखो, अपनी माँ बाप ने रखो जी। अज ने ब्लॉग का आगाज़ करने जी। सुबह सुबह टाइम अज जी काफ़ी दिहाड़े गए, साढ़ा मोटरसाइकिल खराब सा, एक इसने टायर मसला सा पिछले, तो अज दो नवे टायर किने आए जी। टायर से नवे चेंज करिए, यहाँ काफ़ी दिहाड़े गए, कोई बाहर वीडियो नहीं बनाई इस वजह से मोटरसाइकिल खराब सा। तो जुल्ले हूँ मोटरसाइकिल ठीक कराने ये दो नवे टायर आते हूँ, पता नहीं चाहिए रखने बस मैं बड़ा जुगाड़ करना वैसे अगला थोड़ा ठीक सा बारे तो मसला करना मारो वैसे ठीक सा पिछड़ा बहुत ज़्यादा खराब सा जी। ये तो किसी को पूरा जिसकी वजह से चेंज करने पे फटी गया सारा जी टायर। ये ज़रा भी अगे पिछले घसना तो पंचर ही जाना जी, कोई कंडा शंडा लगा हूँ ही तकने कितने जुगाड़ा ना जुलस ये ना पंचर ही चलाए फिर पैदल ही करना पैसी। ये दो टायर पे जुगाड़ दो टायर मुंडे कटी थे बाइक से मोटरसाइकिल स्टार्ट आउन जुलने हाँ जी। चक्कियां हूँ पहुँचने वाले हैं जी, आ रहे हैं 40 चक्कियां पहुँच गई तो हूँ हाँ ना कम शम कराने पे भाई ख्याल ठीक हो गया बाहर होने से इधर आए पाकिस्तान बाहर साड़ी वीडियो बड़े शौक ना तगड़े से आजकल इतना जी मसरूफ है जी। और हूँ खाना लवे साड़ी सेटिंग शेटिंग करने मोटरसाइकिल नहीं सामने जी दसने खाना सेटिंग करने राशिद हुसैन डिशा शजाना लवानी जी ना वै वाह जी वाह। और टी वी ठीक करने क्वालिटी वाइज जी माशाल्लाह चक्कियां पर जी क्या मावे वाली दुकान है उन्होंने वीडियो बनाने से चाची ने साढ़े एक कारीगर है जी, अच्छे कारीगर है माशाल्लाह भैया ने रशीद साहब जी। ये सेटिंग शेटिंग करने अस आए हैं मोटरसाइकिल जो तुम दसिया टायर शैर ठीक कराने जी खान को खान लवे सेटिंग शेटिंग करने पे साढ़े टायरा शैर जी माशाल्लाह काफ़ी अच्छा कम करने जी। चक्कियां पर इन्होंने दुकान ही मोटरसाइकिल ठीक करने और साइकिल शक्ल जो वो कम शम करने माशाल्लाह काफ़ी अच्छा जी। पहले लाने पे सारा कुछ सेटअप बादशाह करने पे जी खाना लाने पे खाना पिछला बड़ा टायर ला जोड़ा नकला रहना वो लासन जो पहला लगी गया टायर या पटा सा ना नकला वो लासन जी टायर जी। और है खाना नहीं दुकान जी रिम शिम जो पे जी टायर शहर बस थोड़ा बहुत यार सामान चाह रहे ना मैं जी खाना नहीं है दुकान है जी निकी जी बस निका बड़ा चारे कम करना है चक्कियां पर अच्छो तो नाल ही बाजार अच्छा है दुकान है जी। रोड नाल थोड़ा जहा टी है इधर दुकान ही ने जी साइड पर लाजमी कोई निका मोटा कम आती ना लाजमी कराई कि ना करो जी गलती चाची ना साढ़ा ना ट्रेड जी मफाज आ रही जी चाची यार साड़ी दुकान है चक्कियां पर जी शाह भी बैठे जी है सामने जी साढ़े चाची ना स्टोर बिल्कुल चक्कियां बाजार नाल थोड़ी जगह जी सारा सेटअप जी मतलब होल सेल ना कम आना ना सारा माशाल्लाह जी। बिस्कुट शिकट जबर दुकान थे ना खड़ने ना करो सामान होल सेल ना मतलब जैस मुनाफे नाल सब कुछ देने जी माशाल्लाह। चाचार इधर खलते हैं बिल्कुल रोड नाल ही आनी दुकान हाँ ना दुआ भी वो लाई रहे जी सेट करी रहे मैं इस पर बस गया हाँ ना तो माशाल्लाह टायर सेट कर छोड़े जी। ये वन जी ये वन ये हूँ साढ़ा मोटरसाइकिल जी माशाल्लाह जी हूँ टायर शैर चेंज हो गया साढ़े A1 जी ऐसा होने हूँ ठीक हो गया क्योंकि पहले मसला करना सा वीडियो बनाना घसना सा इस वजह से ना घसने से जी कुछ पास है माशाल्लाह जी। हाँ ना A1 साढ़ा कम कर छोड़िया जी ज़बरदस्त। उम्मीद करता जी साड़ी अजाली निकी जी वीडियो तो चंगी लगी अगर चंगी लगे साढ़े चैनल सब्सक्राइब करके आए तो नाल ही नाल बेल आइकन पर क्लिक करके इंशाल्लाह बहुत जल्दी नई वीडियो नाल हाजिर यार जिंदा तो सोबत बाकी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।